हैप्पी इससे मैं यूँ करेगा ना। हाँ जब ये भाई हैप्पी जा चुके हैं भाई, ये गया भाई हैप्पी। चल भाई वो गए जा रहे हैं। चलो भाई देखिए वो गए, देखते हैं कहाँ से आएंगे। इस साइकिल का पता नहीं क्या होगा, इस साइकिल में ये एंगल या पूरी हल्ला है, देख लो ये ठीक होगा, आप बता दो। तो अंकल देखते हैं भाई क्या बताते हैं। मिला भी तो वही है पकड़ा नहीं है। वो आ चुकी भाई भैया। भैया मैक्सवेल गोल्ड करेंगे इसमें। क्या करेगा भैया? मैक्सवेल गोल्ड करेंगे, मशीन करेंगे, खराबी करेगा। कितना रुपया लग जाए बताओ, मैं बताओ। गोली तो सही अंकल है, टायर तो सही घूम रहा था। नहीं घूमा सारे घूमते तो नहीं रहे। एक खराबी लेग मशीन या आप से क्या करेंगे ना। हाँ रेंजर की 2 क्वार्टर भी ना चला रखा है इतनी देर तक हम भी।